everyone, welcome back to my 7th mini vlog of 2026. I hope you all are doing well. So let's start today's mini vlog. Good morning everyone. तो आज है डेट 15 जनवरी 2026. आई होप आप सब बढ़िया होंगे और हम भी एकदम बढ़िया है. Oh God, it's a snowstorm here in Canada. Guess what कि ये क्या है? It's a snow guys. और ये विंडो पे सारी स्नो जम गई है यहाँ पे. मैंने कल ही नोटिफिकेशन देख ली थी कि कनाडा में आज स्नो स्टॉर्म आने वाला है और अभी मैं जैसे ही सुबह उठी हूँ तो बहुत ज़्यादा स्नो पड़ चुकी है. एक्चुअली रात से स्नो पड़ रही थी और अब यहाँ पर इतनी ज़्यादा स्नो पड़ गई है. सामने आप देख पा रहे हो गाड़ियाँ जो है बिल्कुल ही स्नो के बीच में फंस चुकी है. रोड का भी बिल्कुल पता नहीं लग रहा है जैसे ही गाड़ी जा रही है. अब मैं आपको बाहर का व्यू दिखाती हूँ और टेम्परेचर इस टाइम -20 डिग्री सेल्सियस है. बाहर इतनी ज़्यादा स्नो पड़ गई थी कि डोर भी ओपन नहीं हो रहा था. इफ़ यू लाइक दिस वीडियो काइंडली लाइक एंड फॉलो. थैंक यू.